हेलो गाइस, BMW X3 आया मेरे पास। इसको ट्रायल मार रहा हूँ। इसमें पीछे से तो कुछ आवाज़ आ रहा है, ब्रेक मारेगा तो घिसने का आवाज़ आ रहा है। तो अभी मैं ट्रायल मार के लेके जा रहा हूँ गैरेज पे, देखता हूँ क्या है, फिर मैं दिखाता हूँ। गाइस, जैसा मैंने बोला था देख कि ब्रेक मारने पर आवाज़ आ रहा है, तो मैंने अभी गाड़ी खोला, पीछे से आवाज़ था, पीछे का टायर खोल के देखा तो पूरा ब्रेक पैड ख़त्म है। ये देखो, डिस्क भी गया है, पूरा डिस्क ख़त्म हो गया और ये ब्रेक पैड भी पूरा ख़त्म हो गया।